जब कोई चींटी खाना ढूंढ लेती है तो वह अपने पेट से केमिकल छोड़ती है, जिससे जमीन पर एक सुगंध वाला रास्ता बन जाता है। दूसरी चींटियां उसी खुशबू को फॉलो करके सीधे खाने तक पहुंच जाती हैं। खाना खाने के बाद वे लौटते समय अपना केमिकल भी जोड़ देती हैं, जिससे रास्ता और मजबूत हो जाता है और ज्यादा चींटियां आकर्षित होती हैं। लेकिन कभी कभी गलती हो जाती है। अगर आगे चल रही चींटियां उसी खुशबू वाले रास्ते पर घूमकर वापस उसी जगह पहुंच जाए तो बाकी चींटियां भी उन्हें फॉलो करने लगती हैं। धीरे धीरे एक पूरा गोल चक्कर बन जाता है। असल रास्ता मिट जाता है और चींटियां बस उसी घेरे में चलती रहती हैं घंटों तक।